सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं रेडमी A4 5G के फ़ोन में रिंगटोन सेटिंग कैसे करोगे। इस वीडियो में लाइक करूँ बताएंगे। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। ऊपर की तरफ थोड़ा आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देखने मिलेगा साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन, तो इस पर आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ रिंगटोन का ऑप्शन, जिसे रिंगटोन की आवाज़ बढ़ाना तो बढ़ा सकते हो। ऊपर थोड़ा स्क्रॉल करना, रिंगटोन का ऑप्शन पे क्लिक करना। जिसे रिंगटोन पे क्लिक करते हो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो हो जाता है। इसके बाद ऊपर से दूसरा वाला ऑप्शन है, जो अगर रिंगटोन का ही है, इस पर क्लिक करके अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो। इसके बाद आप फाइल में अगर रिंगटोन जो डाउनलोड किए हो, यहाँ पे किए हो, यहाँ से लगा सकते हो। अलाउ पे नीचे क्लिक करके अगर फाइल के अंदर है तो लगा सकते हो, नहीं तो नहीं है। बैक होना, जो आपको मोबाइल की तरफ से रिंगटोन मिलता है, यहाँ पे देख सकते हो सब रिंगटोन है। जो आपको लगाना लगा सकते हो, रिंगटोन सेटिंग हो जाएगा। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे